क्या आप जानते हो बर्ड्स में भी एक ऐसा बर्ड है जो 5 साल के बच्चे जितना इंटेलिजेंट होता है। साइंस के हिसाब से दुनिया का सबसे इंटेलिजेंट बर्ड क्रो माना जाता है। क्रो टूल्स का यूज कर सकता है, जैसे लकड़ी या वायर से खाना निकालना। ये प्रॉब्लम सॉल्व करता है, पजल समझता है और फ्यूचर के लिए प्लानिंग भी करता है। क्रो इंसानी चेहरों को याद रखता है, दुश्मन को पहचानता है और सालों तक भूलता नहीं। कुछ एक्सपेरिमेंट्स में क्रो ने मल्टी स्टेप प्रॉब्लम सॉल्व की हैं, जो नॉर्मली प्राइमेट्स करते हैं। साइंटिस्ट्स मानते हैं कि क्रो का ब्रेन टू बॉडी रेशियो कई मैमल्स के बराबर होता है, इसीलिए इसकी इंटेलिजेंस इतनी हाई होती है। इसीलिए क्रो को बर्ड्स का आइंस्टाइन भी कहा जाता है।